ब्यूटी ब्लेंडर को वॉश नहीं करते, ये गलती आपकी स्किन को डैमेज कर रही है। चलो मैं बताती हूँ आपको कि आप अपनी स्किन को डैमेज होने से कैसे बचा सकते हैं। पहले इस रील को सेव कर लो, वरना समझ ही नहीं पाओगे कि ब्यूटी ब्लेंडर को वॉश करने का सही तरीका क्या है। सबसे पहले डर्टी ब्यूटी ब्लेंडर को एक बाउल में डाल दो, जिसमें जरा सा डिटॉल एंड माइल्ड शैम्पू ऐड करो। उसे 5 मिनट तक इसी सोल्यूशन में डिप करके रखो एंड बोनस टिप, तब तक आप अपना सीटीएम कर सकते हो। 5 मिनट पूरे होते ही ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से स्क्वीज कर करके सारे रेजिड्यू को निकाल दो। फाइनल स्टेप में रनिंग टैप वाटर के नीचे ब्लेंडर को रख के एकदम क्लीन कर लो एंड ये रहा आपका एकदम फ्रेश एंड क्लीन ब्यूटी ब्लेंडर मेकअप के लिए रेडी। आज ही अपने ब्यूटी ब्लेंडर को वॉश करके देखना, डिफरेंस खुद फील होगा। ये टिप पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलना।